तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सुमित और आप देख रहे हैं स्किल इलेक्ट्रिकल। तो ये है PM8403 मॉड्यूल। भाई इसमें प्रॉब्लम क्या है, जब तक आप इसमें 5 वोल्ट का बैटरी नहीं लगाओगे ना तब तक ये अच्छी तरीक़ा से वर्क नहीं करेगा। आप अगर 3 वोल्ट 7 वोल्ट का बैटरी लगाओगे तो ये कट कट की नॉइज़ आवाज़ देगा। ठीक है, इसके लिए हम एक कैपेसिटर यूज़ करेंगे जो 2200 माइक्रोफाइट और 35 वोल्ट का है। इसे लगाने से आपका नॉइज़ का प्रॉब्लम बंद हो जाएगा और आपका एम्पलीफायर अच्छी तरीक़ा से चलेगा। तो इसको लगाना कैसे है, एम्पलीफायर का ये पॉजिटिव निगेटिव देख लेना है आपको अच्छी तरीक़ा से, और इस कैपेसिटर का ये माइनस पॉइंट है और ये प्लस पॉइंट मतलब पॉजिटिव। इसे आपको देख कर कनेक्ट करना है, पॉजिटिव पॉजिटिव में और निगेटिव निगेटिव में। इससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, कट कट की नॉइज़ अब बिल्कुल नहीं आएगी यह लगाने से। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों।